हेलो एवरीवन, मेरे प्यारे व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आई होप आप सब फिट एंड फाइन होंगे। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हर एक वीडियोस मेरी देखना चाहते हैं तो ऑल वाली बेल को डेफिनेटली क्लिक करें एंड प्लीज लाइक शेयर कमेंट करें फ्रेंड्स, ताकि मैं आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियोस ला सकूं। एक रागी बॉल डेली खाओ और टीम के कैप्टन बन जाओ। तो इसे बनाने के लिए फ्रेंड्स हमें सबसे पहले लेना है कढ़ाई। यहाँ पर आप चाहें तो नॉन स्टिक पतीला भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, स्टोव को मैंने ऑन नहीं किया है। एक बाउल लेंगे, इसमें 2 टेबलस्पून यहाँ पर रागी का आटा ऐड करेंगे। ओके, जैसे जैसे मैं बता रही हूँ फ्रेंड्स, ये बहुत ही स्पेशल टिप शेयर कर रही हूँ मैं आपके साथ। अगर आप ऐसे बनाएंगे ना तो बिल्कुल भी लम्स नहीं रहेंगे आपके रागी बॉल में। तो इस आटे में मैंने थोड़ा सा यहाँ पर पानी ऐड किया है और पानी ऐड करने के बाद आपको जैसे वीडियो में दिखाई दे रहा है ना, उसी तरह से आपको अच्छे से मिक्स करना है। मेक श्योर करें एक भी लम्स इसमें नहीं रहनी चाहिए। तो ये देखिए कितनी परफेक्ट इसकी स्लरी कंसिस्टेंसी तैयार हो गई। तो इसे क्या करेंगे, बस 1 मिनट के लिए साइड में रखेंगे। तो अब यहाँ पर हम स्टोव ऑन कर लेंगे। तो जो कप मैं यहाँ पर दिखा रही हूँ ना, इससे 2 कप पानी ऐड करेंगे। भर भर के नहीं ऐड करें, 3/4 कप यहाँ पर पानी 2 कप ऐड करें। ओके, इसके साथ ही हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा नमक। अगर आपको ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम है फ्रेंड्स तो प्लीज़ नमक स्किप कर सकते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट हम इसी के साथ ऐड करेंगे जो हमने स्लरी तैयार करके रखी थी ना, वो यहाँ पर स्लरी ऐड कर देंगे। साथ ही ऐड करेंगे आधा टीस्पून घी। यहाँ पर आपको घी से कोई स्मेल अच्छी नहीं लगती तो आप यहाँ पर 1 टेबलस्पून ऑलिव ऑयल ऐड कर सकते हैं, क्योंकि वो भी सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अब नेक्स्ट हम क्या करेंगे, फ्लेम को हाई करेंगे और इसे पकने तक वेट करेंगे। जब ये हल्के से बॉयल होना स्टार्ट हो जाए ना, तो आपको क्या करना है, 1 कप, जिस कप से हमने पानी ऐड किया था 2 कप, उसी कप से मेजरमेंट 1 कप यहाँ पर रागी आटा लेना है। ओके, मैं परफेक्ट वापस से बता रही हूँ फ्रेंड्स, 2 कप हमने पानी लिया था तो 1 कप यहाँ पर मैंने रागी का आटा लिया है और 3/4 कप मैं यहाँ पर दिखाई हूँ। तो 2 टेबलस्पून मैंने स्टार्टिंग में ऐड किए थे, तो टोटल हो गया 1 भर के कप रागी का आटा। ओके, इसे थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे और चम्मच से इस तरह से हिलाते जाएंगे। थोड़ा थोड़ा ऐड करके हिलाते जाएंगे, वापस से फ्लेम को कर देंगे लो। अब अच्छे से मिक्स करेंगे फ्रेंड्स, ताकि सारा जो भी सूखा आटा लग रहा है ना, वो अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसी फ्लेम पे, यानी कि एकदम लो फ्लेम पे आपको क्या करना है, सारा का सारा अच्छे से स्प्रेड कर लेना है, सेंटर पोर्शन में ले लेना है। अब सिंपल आपको क्या करना है, थोड़ा सा यहाँ पर और घी ऐड करें, बहुत ही थोड़ा सा। तो वापस से इसे एक बार मिक्स कर लें। घी बहुत ही हेल्दी होता है फ्रेंड्स, तो इसलिए घी ऐड करें। फिर से बता रही हूँ, घी आपको पसंद नहीं है स्मेल, तो ऑलिव ऑयल वापस से ऐड कर लें, आधा टेबलस्पून। ओके, तो हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। अब आपको क्या करना है, इसके ऊपर लिड बंद करना है। एकदम लो फ्लेम पे आपको 3 से 4 मिनट तक, कम से कम 3 मिनट काफ़ी है फ्रेंड्स, बहुत ही लो फ्लेम पे आप इसे कुक होने दें। तो 3 मिनट के बाद देखिए फ्रेंड्स, हल्के से नीचे से ये पक चुका है। तो वापस से इसे चम्मच से घुमाएं और एक बार इसे टर्न कर लें ऐसे। ओके, इसे टर्न करने के बाद आप क्या करें, वापस से इसे स्प्रेड कर लें, क्योंकि नीचे से ये अच्छे से पक चुका है। अब जो ऊपर से आपको लग रहा है कच्चा आटा है, तो इसलिए हमें टर्न करना है, वापस इसे लिड बंद करना है और 2 मिनट तक इसे लो फ्लेम पे वापस से कुक होना देना है। तो 2 मिनट के बाद देखिए फ्रेंड्स, 2 साइड से भी ये अच्छे से पक चुका है। तो बस आपको क्या करना है, राइट राउंड इस तरह से टर्न कर लें। अब स्टोव को कर देंगे बंद। ये हमारा अभी तैयार हो गया है कुकिंग प्रोसेस। एक प्लेट ले लें फ्रेंड्स और एक बाउल में पानी ले लें। ओके, सबसे पहले हम चम्मच को भिगा लेंगे और ये जो हमने तैयार करके रखा था ना, इसमें 2 रागी बॉल्स बना रहे हूँ मैं। आप चाहें तो एक बड़ा साइज का भी बना सकते हैं। अब जो बाउल में पानी है उसमें अपना हाथ डिप कर लें और इस तरह से घुमाते जाएं फ्रेंड्स, बस हल्के से घुमाते जाएं तो ये परफेक्ट बॉल बनके तैयार हो जाएगा। तो ये आपका रागी बॉल परफेक्ट बनके तैयार हो चुका है। अब ये इसी तरह से सेकंड वाला बॉल भी तैयार कर लेंगे फ्रेंड्स। थोड़ा सा भी इसमें लम्स नहीं है, एकदम परफेक्ट है, ना तो ये बिल्कुल हार्ड है और ना ही टू मच सॉफ्ट, एकदम परफेक्ट है फ्रेंड्स। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, प्लीज़ मुझे लाइक शेयर कमेंट करके बताएं। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। टिल देन टेक केयर, बाय बाय, अस्सलाम वालेकुम।